बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक प्रियस 1500 सीसी गाड़ी पर है। इस गाड़ी के अंदर भाई बता रहे हैं कि फ़ॉल्ट ये है कि जब हम इस गाड़ी को मोड़ते हैं ऐसे लेफ़्ट या राइट स्पीड में जाते हुए या मोटरवेज़ पर जो है वो ऐसे गोल चक्कर होते हैं, तो वहाँ पर जब मोड़ रहे होते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है वो गाड़ी के अंदर एक गूंज और एक शोर पैदा होता है। तो इस चीज़ के लिए जो है वो हमने इसके फ्रंट वाले हब खोले। हब के अंदर जो है ये चीज़ आपको स्टार्ट वाली चीज़ नज़र आ रही है, जिसके ऊपर यहाँ पर इसके चारों बोल्ट्स खोल के इसका जो है अंदर वाले हमने इसके फ्रंट व्हील हब बेरिंग बाहर निकाले हैं। तो इनका जो है ये देखें शोर, ठीक है जी, आप सुन रहे हैं कितना ज़्यादा है, इसके बेरिंग आवाज़ कर रहे हैं। सिर्फ ये है कि जब ये गाड़ी सीधी चल रही होती थी तब जो है वो बहुत ज़्यादा शोर नहीं होता था। उसकी वजह ये है कि जब गाड़ी सीधी चल रही होती है तो तकरीबन जो है वो बेरिंग के अंदर बहुत ज़्यादा बेरिंग के ऊपर लोड नहीं होता। लेकिन जब आप मोड़ काट रहे होते हैं या गोल दायरे में ऐसे गाड़ी मोटरवेज पर जैसे बने होते हैं, कटाई वहाँ पर काटते हैं, तो बहुत ज़्यादा जो है वो बेरिंग के ऊपर लोड आता है, जिसकी वजह से जो है वो बेरिंग ज़्यादा लोड की वजह से शोर करता है बहुत ज़्यादा। तो इसके लिए जो है वो हमने ये फ्रंट वाले हब बेरिंग इसके न्यू मंगवाए हैं। ये चाइना टाइप के होते हैं लेकिन अच्छे चलते हैं, खैर मसला नहीं है। तो इस गाड़ी का जो है दोनों फ्रंट वाले हब व्हील बेरिंग चेंज किए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी जो है वो बिल्कुल परफेक्ट हो गई है। ना अब जो है वो कटाई में ये आवाज़ कर रहे हैं गूंज की, और ना जो है वो सीधे जाते हुए आवाज़ कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।